आपको बाजार जैसी मशीन से बनने वाली परफेक्ट कॉफ़ी पीनी है तो आप इस रेसिपी को फॉलो करें। सबसे पहले एक प्लेट में कॉफ़ी और चीनी को ऐड करें। उसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसे सॉफ्ट हो जाए तब तक उसे चलाते रहें। अब एक पैन में दूध लेकर उसे उबाल आने दें और चीनी ऐड करके बाद में एक कप में कॉफ़ी मिक्सर को ऐड करके उसमें दूध मिलाएं। देखो, अब हमारी कॉफ़ी तैयार है। Do like, comment and subscribe my channel. आपको बाजार जैसी मशीन से बनने वाली परफेक्ट कॉफ़ी पीनी है तो आप इस रेसिपी को फॉलो करें। सबसे पहले एक प्लेट में कॉफ़ी और चीनी को ऐड करें। उसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसे सॉफ्ट हो जाए तब तक उसे चलाते रहें। अब एक पैन में दूध लेकर उसे उबाल आने दें और चीनी ऐड करके बाद में एक कप में कॉफ़ी मिक्सर को ऐड करके उसमें दूध मिलाएं। देखो, अब हमारी कॉफ़ी तैयार है। Do like, comment and subscribe my channel.